अल्लाह ने बिल्ली को क्यों बनाया? बिल्ली सिर्फ एक प्यारा और मासूम जानवर नहीं है, बल्कि ये इंसान के दिल को सुकून देने वाली मखलूक है। इसका प्यार भरा व्यवहार और मासूमियत दिल को छू जाती है। बिल्ली सिर्फ एक पालतू जानवर नहीं, बल्कि घर की रखवाली करने वाली एक प्राकृतिक रक्षक भी है। ये चूहे, कीड़े और छोटी छोटी नुकसानदेह चीजों को खत्म करके घर को साफ और सुरक्षित रखती है। और सबसे खूबसूरत बात, बिल्ली की देखभाल करना, उसे खाना देना और उसके साथ प्यार से पेश आना एक नेक काम है। हदीस में आता है कि एक औरत को सिर्फ इसलिए सजा मिली क्योंकि उसने बिल्ली को भूखा रखा था, और एक शख्स को जन्नत मिली क्योंकि उसने प्यास से तड़पती बिल्ली को पानी पिलाया था। बिल्ली नापाक नहीं है, बल्कि एक पाक, साफ सुथरा जानवर है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम